क्या कानपुर का जगन्नाथ मंदिर बारिश की भविष्यवाणी करता है? कानपुर में स्थित जगन्नाथ मंदिर को बारिश का मंदिर भी कहा जाता है। ऐसा बताते हैं कि मंदिर की छत पर बारिश शुरू होने से 2 हफ्ते पहले पानी की बूंदें इकट्ठी हो जाती है। अगर तो बूंदें मोटी और बड़ी हैं तो बारिश अच्छी होती है, और यदि बूंदें छोटी हैं तो सूखा पड़ने की संभावना है। इस भविष्यवाणी के बल पर ही वहाँ के किसान खेती करते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने ज़रूर इससे कुछ सीखा होगा। इफ़ यू फाइंड दिस वीडियो वैल्यूबल, प्लीज़ लाइक इट, शेयर इट, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल। टिल देन, स्टे सेफ एंड टेक केयर। थैंक यू।